Hello students, as I told you earlier, today I'm going to start a new chapter, that is the poem Keeping Quiet by Pablo Neruda. Today's lecture consists of two topics which I'm going to focus. First one is the poet's biography and second is the introduction of this poem. So first, let's talk about the poet. Pablo Neruda was a pen name and later the legal name of the famous Chilean poet, diplomat, and a politician whose full name was Ricardo Eliseo Neftali Reyes Basso Alto. Pablo Neruda, born in July 1904 and died in September 1973. He won the Nobel Prize for Literature in the year 1971. Neruda became known as a poet when he was 13 years old and wrote in a variety of styles. Okay, he used to write in a variety. There was a very variety in his styles. He used to write love poems, odes. Okay, he wrote in green ink, which was his personal symbol for desire and hope. His writing are simple, which lies in their beauty. His writing is very much simple and lucid, very much clear and also beautiful. Pablo Neruda is one of the most influential and widely read 20th century poets of the Americas. Numerous critics have praised Neruda as the greatest poet writing in the Spanish language. During his lifetime, he used to write in Spanish and then his work got translated into English. Okay, पहले वो Spanish में लिखते थे, फिर उनका जो works हैं, उनका जो poems हैं, उनका जो odes हैं, वो translate होके English में publish हुए थे. Among the other writers in the United States, he is largely remembered for his odes and love poems, as I told you earlier. So, this is the poet's biography, Pablo Neruda's biography, and his the poet's actual name, your full name, was Ricardo Eliseo Neftali Reyes Basso Alto. Okay, just keep that in mind. So, coming to the next topic, that is a kind of a introduction of the poem Keeping Quiet by Pablo Neruda. It's a kind of a small introduction, I must say. So, the poem Keeping Quiet, written by Pablo Neruda, discusses the need of maintaining peace and silence. He stresses upon being quiet and harmless to the human beings and animals and environment. He suggests that in order to maintain peace and harmony, it is required to stop and introspect ourselves. So what does it mean? The poem Keeping Quiet by Pablo Neruda discusses the need of maintaining peace and silence. We have to maintain a peace and silence or unity or brotherhood among ourselves. Okay, हमारे बीच में, first of all, हमारे society में, हमारे surrounding में, हमें एक ब्रदरहुड मेंटेन करना है, एक यूनिटी मेंटेन करना है, एक एकता मेंटेन करना है और एक भाईचारा मेंटेन करना है. बट आज के टाइम पे क्या होता है, इन टुडेज वर्ल्ड पीपल आर वेरी मच सेल्फिश. ओके, पीपल ओनली थिंक अबाउट देमसेल्व्स एंड दे डोंट इवन केयर अबाउट एनी अदर. ओके, दैट इज़ द रीज़न द टाइम हैड मेड देम सेल्फिश, द नीड्स द वॉन्ट्स हैड मेड देम सेल्फिश. द पोइट इज़ ट्राइंग टू से that we have to maintain peace and silence, as well as we have to maintain a kind of unity and brotherhood among ourselves. Okay, ek bhaichara aur ekta maintain karna hai hamare mein, aur ek peace aur silence, ek shanti hona chahiye hamare society mein, hamare surrounding mein, kyunki aaj ke time pe the world is competing. Okay, world mein competition chal raha hai, each and everybody is competing with another. Okay, so एक कंपटीशन चलने की वजह से क्या हो रहा है, देयर इज़ ए काइंड ऑफ अ फ्रिक्शन. ओके, एक फ्रिक्शन पैदा होता है. वो एक ऐसा फ्रिक्शन है, वो किसी
लोगों के रिलेशनशिप में एक फ्रिक्शन पैदा हो रहा है, और वो फ्रिक्शन हमारे रिलेशंस को, हमारे जो व्हाट आई विल से द ह्यूमैनिटी को ख़राब करता है। हमारे अंदर जो मानवता रहना चाहिए, हमारे अंदर जो ह्यूमैनिटी रहना चाहिए, हमारे अंदर जो काइंडनेस रहना चाहिए, वो हमारे रिलेशनशिप में जो फ्रिक्शन है, हमारे रिलेशनशिप में जो हमारा फेलियर्स है, उस रिलेशनशिप में हमारा फेलियर्स हम आज के टाइम में इतना क्यों बढ़ रहा है, बिकॉज ड्यू टू आवर सेल्फिश मीन्स। ओके, एंड वी डोंट इंट्रोस्पेक्ट। इंट्रोस्पेक्ट मीन किसी भी चीज़ को लेके हमें गहराई से सोचना, ठीक है, कि अगर कुछ भी हमारे सराउंडिंग में, हमारे सोसाइटी में ऐसा कुछ भी चीज़ हो रहा है जो हमें नेगेटिव इफ़ेक्ट दे रहा है, तो उस नेगेटिव इफ़ेक्ट को फर्स्ट पॉइंट विल बी दैट कि हम कैसे उस नेगेटिव इफ़ेक्ट का सल्यूशन कर सकते हैं। फर्स्ट आवर मोटो विल बी हाउ वी विल गेट अ सल्यूशन टू दैट पर्टिकुलर नेगेटिव एलिमेंट और इफ़ेक्ट। ओके, सेकेंड उस नेगेटिव इफ़ेक्ट का सल्यूशन ढूंढना है फर्स्ट। सेकेंड ये करना है वो नेगेटिव इफ़ेक्ट का सोर्स क्या है, वो नेगेटिव इफ़ेक्ट हमारे सराउंडिंग में, हमारे सोसाइटी में हमको क्यों इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहा है। वी हैव टू फाइंड आउट दैट वेरी रीज़न। ओके, तो जब तक हम लोग को उस नेगेटिव इफ़ेक्ट का सोर्स नहीं पता चलेगा, उसका इन्फ्लुएंस हमें क्यों कर रहा है, उसका रीज़न नहीं पता चलेगा, तब तक हम लोग उस नेगेटिव इफ़ेक्ट को ख़त्म नहीं कर सकते हैं। पोएट क्या बोलते हैं, किसी भी नेगेटिव चीज़ को, किसी भी ऐसी चीज़ को ख़त्म, जो भी चीज़ हमको नेगेटिविटी देता है या जो भी चीज़ हमें हमारे पीस से बहुत ज़्यादा दूर करता है, उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए हमारे लाइफ में साइलेंस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज इफ़ वी आर आर्गुइंग विथ एनी वन, अगर हम लोग किसी आर्गुइंग कर रहे हैं, आर्ग्यू कर रहे हैं, ओके, हम लोग अगर हमेशा आर्ग्यूमेंट्स में घिरे हुए हैं, हमेशा वी आर गोइंग टू टेक रिवेंज, हम लोग के अंदर हमेशा बदला लेने की भाव है, वी आर प्रोवोकिंग पीपल, हम लोग प्रोवोक करते हैं, दैट वॉन्ट हेल्प अस। ओके, सो मीन्स ये सब कुछ एक नेगेटिविटी होता है, चाहे हमारा वो गुस्सा हो, हमारा एंगर हो, चाहे हमारा प्रोवोकिंग एटीट्यूड हो, चाहे हमारा सेल्फिशनेस हो। ओके, ये सब सेल्फिश मीन्स प्रोवोकिंग एटीट्यूड, हमारा सैडनेस, इनफैक्ट ऑब्वियसली सैडनेस, इस सब चीज़ों में हमारे अंदर नेगेटिविटी लाता है, एंड दैट इज़ द ओनली रीज़न एंड कि हम लोग जो पॉजिटिविटी से हैं, हम लोग बहुत दूर जाते हैं। और इसी वजह से पोएट बोलते हैं हम लोग को ये सब के बारे में इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए, ये जो नेगेटिव एलिमेंट्स हमारे अंदर, हमारे सराउंडिंग में प्रेजेंट है, इस सब चीज़ के को सोच के हम लोग को बहुत गहराई से सोचना है, इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए कि हमें इस चीज़ का सल्यूशन कैसे मिलेगा, और सल्यूशन लाने के लिए हमें किस किस चीज़ को अपने लाइफ से एलिमिनेट करना है फॉर ए टाइम बिंग और ए फॉर अ परमानेंट टाइम। ओके, कुछ देर के लिए, टेम्प्रेरी रीज़न के लिए, या फॉर परमानेंटली किस किस चीज़ को हम लोग एलिमिनेट कर सकते हैं, वो हमें इंट्रोस्पेक्ट करना है, सोचना है, और बहुत ही ध्यान से उस चीज़ का सल्यूशन निकालना है। और इफ काइंड ऑफ वी, और ये कैसे होगा, ये प्रोसेस इंट्रोस्पेक्शन का कैसे होगा, साइलेंस मेंटेन करके, वी हैव टू मेंटेन ए काइंड ऑफ साइलेंस एंड पीस अमंग अस। ओके, हम लोग को शांति से बहुत ही चुप रह के इस इंट्रोस्पेक्शन को इसको इंट्रोस्पेक्ट करना है, और इस सल्यूशन, इसका इफ़ेक्ट का हम लोग को सल्यूशन निकालना है। देर इज़ द ओनली वे वी विल गेट अ काइंड ऑफ सेटिस्फैक्शन और अ हैप्पीनेस फॉर सम टाइम। बिकॉज आज के टाइम पे लोग जो हैं बहुत रश, उन लोग सबका लाइफ, हमारा सबका लाइफ रश हो गया है, और रश होने की वजह से कहीं ना कहीं हम लोग जो अपने खुशियाँ से हैं, इन अदर बिफोर अर्लियर क्लासेस ऑल्सो आई टोल्ड यू ऑल दैट इस रश की वजह से हम लोग अपनी खुशियाँ से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं, हम लोग अपने सेटिस्फैक्शन से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं, और बहुत ज़्यादा हमारे अंदर रिवेंज लेने का भाव आ गया है, बदला लेना है, प्रोवोक करना है। नॉट ओनली दैट कि हम लोग एक ही वजह है कि हम लोग क्यों अपने सेटिस्फैक्शन और खुशी से दूर गए हैं,
इसके साथ भी बहुत सारा वजह है दैट वी आर सेल्फिश, वी हैव बीन सेल्फिश, हम लोग सेल्फिश बन चुके हैं, हम लोग रिवेंजफुल हो चुके हैं, हम लोग का एटीट्यूड प्रोवोकिंग वाला हो चुका है, ओके हम लोग कंपीट करना चाहते हैं, ओके हम लोग ऐसे वर्ल्ड में जी रहे हैं, वी आर लिविंग इन सच वर्ल्ड वेयर कंपटीशन इज़ एवरीथिंग, ओके इन एनी फील्ड्स वी आर कंपीटिंग विद ईच अदर इन एनी फील्ड्स, ओके एंड दैट इज दैट कंपटीशन इज़ आर डाउनफॉल। कंपटीशन करना अच्छी बात है सिर्फ स्टडीज़ में, लेकिन बाकी चीज़ में जब लोग कंपटीशन करते हैं तब वर्ल्ड का डाउनफॉल होता है। स्टडीज़ में कंपटीशन इज़ अ अदर थिंग, ओके इट्स अ गुड थिंग फॉर योर ओन करियर, बट अपार्ट फ्रॉम स्टडीज़ जब हम किसी और चीज़ में कम्पीट करते हैं, ओके चाहे वो हमारे मटेरियलिस्टिक इशूज़ में हो, चाहे वो हमारे शो ऑफ में हो, चाहे वो हम किसी को बहुत ज़्यादा इन्फीरियर दिखाने में हो, अपने को सुपीरियर प्रूव करने में कंपटीशन हो, ये सब कंपटीशन हमेशा वर्ल्ड को, हमारे सोसाइटी एंड सराउंडिंग को डाउनफॉल की तरफ लेके जाते हैं, बर्बादी की तरफ लेके जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम स्टडीज़ कंपटीशन विच इन स्टडीज़ वाला कंपटीशन ही सिर्फ पॉजिटिव होता है, बिकॉज उसमें सिर्फ हम लोग अपना खुद का इंडिविजुअल, अपना खुद का करियर उसमें फोकस करते हैं। तो स्टडीज़ में अगर कंपटीशन नहीं होगा तो स्टडीज़ का वैल्यू कम हो जाएगा, बट अपार्ट फ्रॉम स्टडीज़ जब हम लोग हर चीज़ में, हर कोई और फील्ड में कंपटीशन करते हैं तो अक्सर क्या देखते हैं कि हमारा जो सोसाइटी है, सराउंडिंग है, और हमारे एक एक सोसाइटी को मिला के ही, हमारे समाज को मिला के ही अर्थ बनता है, वर्ल्ड बनता है, हमारा जो वर्ल्ड है धीरे धीरे वो डाउनफॉल की तरफ जा रहा है, ओके तो दैट इज़ द meaning of these lines. See, he suggests that in order to maintain peace and harmony, peace ke liye, harmony maintain ke liye, it is required to stop and introspect ourselves. Hum log ko thoda der dherna chahiye, kuch der ke liye hum log ko dherna chahiye, aur hum log ko introspect karna chahiye, gehrai se sochna chahiye, meditate karna chahiye, ki aisa hamare life mein kyu ho raha hai, aur is selfish means ka, is provoking attitude ka, is revengeful thought ka, क्या असर हो सकता है, क्या इफ़ेक्ट हो सकता है हमारे अपकमिंग फ्यूचर में, ओके सो ओरिजिनली दिस इज़ रिटन इन स्पैनिश, दिस पोएम इज़ रिटन इन स्पैनिश, ओके बट इट इज़ इट हैज़ बीन ट्रांसलेटेड इन इंग्लिश लेटर ऑन। द एसेंस ऑफ दिस पोएम इज़ बेस्ड ऑन इंट्रोस्पेक्शन एंड रेट्रोस्पेक्शन। द पोएट फील्स द दैट सम सोल सर्चिंग इज नीडेड फॉर आस टू बी एट पीस with ourselves and others. So as I told you earlier that this poem deals with introspection. हम लोग को गहराई से सोचना है, सोच के उसका सल्यूशन निकालना है, ओके एंड वो सल्यूशन, वो सोच कैसा होगा, इतना गहराई से होगा जिसमें ह्यूमैनिटी का कोई भी, ह्यूमैनिटी को किसी भी तरीके से कोई हानि ना पहुँचे, ओके ह्यूमैनिटी के, मानवता के हित के लिए हो, क्योंकि अक्सर हम लोग अपने फ़ायदे के लिए जब सोचते हैं हम लोग बाकी लोगों को तकलीफ़ में डालते हैं, चाहे वो किसी भी क्लास के लोग हो, किसी भी स्टैंडर्ड्स के लोग हो, ओके हम लोग बाकी लोगों को तकलीफ़ में डालते हैं, नॉट ओनली पीपल, ओके इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट एनी थिंग विच इज़ प्रेजेंट इन नेचर, दो इट्स एन एनिमल, दो इट्स एनवायरमेंट, दो आर सराउंडिंग एनी थिंग, वी हार्म ईच एंड एवरी थिंग for our own benefits. Okay, you all know it very well. हम लोग each and every individual हमारे अपने benefit के लिए society में जितने भी चीज़ें हैं, surrounding में जितने भी चीज़ें हैं, though it's a person, though it's an animal, though it's an environment, though it's a nature, we harm them all. But poet क्या बोलते हैं, हमें ऐसा solution निकालना है कि हमारा जो introspection होगा, हम लोग जब गहरी सोचेंगे, गहरे तरीके से सोचेंगे, हमको इस तरीके से सोचना है कि हम लोग जब उसको एक्शन करेंगे, एक्ट करेंगे, किसी का, एक भी इंडिविजुअल का, चाहे वो पर्सन हो, चाहे वो एनिमल्स हो, चाहे वो नेचर हो, किसी को हार्म ना हो, हमारा स्टेप्स जो होगा वो ऐसा हो वो किसी को हार्म ना करे, ओके वी विल इंट्रोस्पेक्ट दैट वी विल रेट्रोस्पेक्ट। हम लोग इंट्रोस्पेक्ट करेंगे, बहुत गहराई से सोचेंगे, उसका सल्यूशन निकालेंगे, फिर हम लोग उसी को, जो हम लोग सल्यूशन निकाले हैं उसी को एक्ट करेंगे, उसी को अपने काम पे लगाएंगे, ओके
The poet feels that some soul searching is needed for us. हम लोग को ऐसे किसी प्योर सोल की ज़रूरत है टू बी एट पीस विथ आर सेल्फ एंड अदर्स. हम लोग को ऐसे किसी प्योर सोल की ज़रूरत है किसी के साथ पीसफुली रहने के लिए, हारमोनियसली रहने के लिए, यूनिटी और ब्रदरहुड सोसाइटी में मेंटेन करने के लिए हमारे बीच में, ओके, और हमारे सोसाइटी में. ओके, दिस इज़ द काइंड ऑफ अ स्मॉल इंट्रोडक्शन आई हैव प्रोवाइड आई हैव गिवन टू यू ऑल. सो नेक्स्ट क्लास टुडे आई प्रोवाइड यू ऑल अ शॉर्ट काइंड शॉर्ट लेक्चर सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड properly, understand well. Okay, so in my next lecture I will be doing a kind of short summarization of the poem. Okay, a kind of short summary I'll give you, I will explain it to you so that you can get the poem clearly once again in kind of in detailed manner, and after that I'll be giving you a line by line explanation of the poem. Okay, so just go through the lines what I have explained to you all. Okay, so meet you in the next lecture. Goodbye.